गांव बरमीन, डिस्ट्रिक्ट उधमपुर, तहसील रामनगर। और ये देखिए बरमीन में इधर मशीन लगी हुई है रोड की कटाई करने के लिए। और आप देख सकते हो इधर ड्राइवर जी कैसे मशीन जी को चला रहे हैं, मशीन को। बरमीन रोड कंस्ट्रक्शन स्टार्ट। No, papá. ये देखिए कैसे ये वोल्वो मशीन कटाई कर रही है रोड की। बंद कर। चाचा रखे सटानी वो देखिए इसी के पीछे नीचे रोड में एक और मशीन लगी हुई है। इधर ये देखिए।